घर में अगर सूखी हुई तुलसी रखी है तो इससे एक महा उपाय कर सकते हैं और इस उपाय को करने से आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। आइए जानते हैं आपको तुलसी के इस उपाय के लिए क्या करना है। इससे पहले माता रानी जो कोई भी आपके चरणों में लाइक एवं सब्सक्राइब समर्पित करे उसके घर कभी सुख समृद्धि और वैभव की कमी नहीं होने देना। चलो जानते हैं। तुलसी को हमारे वेदों और शास्त्रों में बहुत ही पूजनीय बताया गया है। घर में तुलसी का पेड़ होना बहुत ही जरूरी है। अगर आपके घर में सूखी हुई तुलसी के पेड़ रखे हुए हैं तो किसी भी सोमवार या मंगलवार के दिन तुलसी में से